हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल ऑनलाइन मंच में। दोस्तों, ठंड के दिनों में खांसी आना, सीना जकड़ जाना, बहुत ज़्यादा छींके आना या नाक का बहना, आंखों से पानी आना, कमर में दर्द रहना या सर में दर्द रहना, ये सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। दोस्तों, अगर ठंड के दिनों में आपको भी बहुत ज़्यादा खांसी आती है और कोई भी दवा काम नहीं करती है, किसी भी दवा से आपको फ़ायदा नहीं होता है, तो दोस्तों आज हम आपकी वीडियो में कुछ ऐसी दवाएं लेके आए हैं जिसका यूज करने से आपको बहुत ही फ़ायदा होगा और आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। उस दवा का यूज आप 7 दिन तक करें। प्रेग्नेंट औरतें इस दवा का यूज नहीं कर सकती, बच्चे इस दवा का यूज नहीं कर सकते। इस दवा का यूज सिर्फ एडल्ट लोग ही कर सकते हैं। आप सबसे पहले मॉक्सिकाइंड सीवी 625 mg एक गोली सुबह शाम इसका यूज करें। टैबलेट डेफकोड 12 mg इसका यूज सुबह शाम एक गोली करें। टैबलेट एलेग्रा एम इसका यूज रात में सोते समय करें। कैप्सूल पैंटॉप DSR इसका यूज आप सुबह में खाली पेट करें। टैबलेट आइबूमैक्स प्लस इसका यूज सुबह दोपहर शाम करें। अगर आपके सीने में दर्द होता है खांसते खांसते, या सिर में दर्द होता है, या फिर कमर में दर्द होता है, तो आप टैबलेट आइबूमैक्स प्लस का यूज सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार कर सकते हैं। अगर आपके सिर में दर्द नहीं है, सीने में दर्द नहीं है, तो आप आइबूमैक्स टैबलेट का यूज नहीं कर सकते, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है तो सबसे पहले टैबलेट मॉक्सिकाइंड सीवी 625 mg एक गोली सुबह शाम। टैबलेट डेफकोड 12 mg एक गोली सुबह शाम। टैबलेट एलेग्रा एम एक गोली रात में सोते समय। सिरप बेनाड्रिल 5-5 ml सुबह दोपहर शाम इसका यूज करें। कैप्सूल पैंटॉप DSR इसका यूज सुबह में खाली पेट करें। अगर आपके सीने में दर्द है, कमर में दर्द है, सिर में दर्द है, तो आप टैबलेट आइबूमैक्स प्लस का यूज सुबह शाम दोपहर दिन में 3 बार कर सकते हैं। बेनाड्रिल सिरप का यूज दिन में सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार कर सकते हैं। इसके सिरप बेनाड्रिल सिरप के पीने से नाक का बहना, छींके आना, खांसी आना, इन सारी समस्याओं में आराम मिलता है। टैबलेट एलेग्रा एम टैबलेट एक एंटी एलर्जिक टैबलेट है जिसका यूज करने से सर्दी, जुखाम, खांसी में बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। टैबलेट मॉक्सिकाइंड सीवी एक एंटीबायोटिक टैबलेट है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करती है और सीने में जमी हुई कफी को बहुत जल्दी पिघलाती है। सिरप बेनाड्रिल सिरप सुबह शाम दोपहर दिन में 3 बार करें। इसका यूज करने से सीने में जमी हुई कफी बाहर निकल जाती है। टैबलेट डेफ्लेजाकोड 12 mg ये एक सपोर्टिंग टैबलेट है जिसका यूज करने से बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। कैप्सूल पैंटॉप DSR एंटी गैस्ट्रिक दवा है, इसका यूज करने से पेट में गैस नहीं बनती है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को अपने यार दोस्तों में शेयर करिए। धन्यवाद।